हेलो गाइस, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं 12 इंची स्पीकर की साउंड टेस्टिंग। और दोस्तों ये देखिए मेरे हाथ में है दो स्पीकर जो कि दोनों 12-12 इंची के हैं। और दोस्तों इनकी आज साउंड टेस्टिंग हम कुछ अलग तरीके से करने वाले हैं जो कि आपको पसंद आने वाली है। अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों मैं इस तरह की वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो चलो दोस्तों फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देखिए ये वो स्पीकर हैं जिनकी हम आपको साउंड टेस्टिंग करके दिखाने वाले हैं। और दोस्तों मैं पास से आपको दिखाता हूँ इन्हें। तो दोस्तों देखिए ये जो हमारा स्पीकर है आप देख सकते हो 8 ओम में है, ठीक है ना। इस पे दोस्तों लिखा हुआ है 450 वाट, जबकि दोस्तों ये 450 वाट का हमारा स्पीकर नहीं है, ये है 100 वाट का स्पीकर, ठीक है ना, जो इसकी एक्चुअल वाट है। और ऐसे ही दोस्तों सेम स्पीकर ये है हमारा, इस पे भी 450 वाट लिखा हुआ है। कार स्पीकर सबवूफर, ठीक है ना, कुछ इस तरह से पीछे से दिखता है हमारा। और मैं आपको आगे से भी दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये देखिए। और ये जो हमारे दोनों स्पीकर हैं दोस्तों, ये देखिए हमारे जो इसकी पेपर कोन वगैरह है वो भी काफी अच्छी है। और ये जो हमारा स्पीकर है ये दोस्तों हमारा वूफर में है, ठीक है ना, ये देख सकते हो आप। ये देखिए यहाँ पे दोनों स्पीकर दोस्तों हमारे बिल्कुल सेम है, ऐसी सेम ये है, ये देख सकते हो आप। ये देखिए ये दोनों स्पीकर हमारे वूफर में है। जो हमारा एम्पलीफायर है दोस्तों, एम्पलीफायर हमारा ये है, आप देख सकते हो, ये देखिए। तो ये जो हमारे दोनों स्पीकर हैं ये 200 वाट के हैं और 200 वाट का ही हमारा ये एम्पलीफायर है, जिसमें आप देख सकते हो ये हमारा वॉल्यूम कंट्रोल है, ये बेस कंट्रोल, ये टेबल, यहाँ पे हमारा ब्लूटूथ पैनल लगा हुआ है। और इधर जो पावर ऑन ऑफ स्विच है वो लगा हुआ है। और इस तरह का कुछ ये हमारा दिखता है। और दोस्तों टेस्टिंग हम कुछ इसकी आपको ऐसे करके दिखाने वाले हैं। दोस्तों आपने जो साउंड टेस्टिंग देखी होंगी वो दोस्तों देखी होंगी अपने कैबिनेट के अंदर, पर हम दोस्तों जो आपको टेस्टिंग करके दिखाने वाले हैं वो कुछ अलग तरीके से दिखाने वाले हैं, जो कि आप देख सकते हो। ये दोस्तों हमारे पास दो बाल्टी हैं, ये देखिए। इन दोनों स्पीकर को हम इन बाल्टी के ऊपर लगा करके जब आपको साउंड टेस्टिंग करके दिखाएंगे तो दोस्तों देखते हैं इसका साउंड कैसा आता है, ठीक है ना। तो अभी हम फटाफट से पहले इन्हें दोनों स्पीकर को इस पे लगाते हैं, लगाने के बाद में आपको इसकी साउंड टेस्टिंग करके दिखाते हैं। तो दोस्तों देखिए हमारा जो आप देख सकते हो सारा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। और अभी सिर्फ आप हमें टेस्टिंग करनी बाकी है। सारा सेटअप हमने वायर वगैरह सब कंप्लीट कर लिया है, सिर्फ आपको साउंड टेस्टिंग करके दिखाना है। तो फटाफट से अब आपको साउंड टेस्टिंग करके हम दिखाने वाले हैं। DJ Sandeep, DJ Sandeep, DJ Sandeep. Nishant Mixing. सेटिंग शकल देखी तुमने अपनी कभी? हाँ हाँ अब भी देख रहा हूँ तेरी आंखों में। चल हट पागल कहीं का। Low frequency.
तो दोस्तों ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। और दोस्तों इस तरह की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।